जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल देसी मिस्त्री जिलाला में। हमने दोस्तों जो बाहर की साइड प्लस्तर था उसको बिल्कुल कंप्लीट कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, इस तरफ से उस दिन हमने आपको दिखाया था कि प्लस्तर में क्रैकिंग को कैसे रोका जा सकता है। जहाँ पर भी लेंटर का जोड़ होता है वहाँ पर दोस्तों मैश लगाई जाती है, जिसे हम जाली बोलते हैं। और ममटी के जो ऊपर पर्दी बनी हुई है, इसके साथ जो पर्दी का और लेंटर का आपस में जोड़ है, वहाँ पर दोस्तों हमने फाइबर ग्लास की मैश लगाई हुई है। पहले दोस्तों लोहे की चिकन मैश लगाते थे, उसमें अब थोड़ी कंप्लेंट आई है, इसलिए दोस्तों हम अब नई मार्केट में जो आई है वो फाइबर ग्लास की जाली आई है, इसलिए हमने दोस्तों उसको लगाया है। आइए आपको मैं एक बार नीचे से दिखाता हूँ हमने आज कितना प्लास्टर किया। आइए अब मैं आपको दिखाता हूँ ड्राइंग रूम का प्लास्टर। ये देखिए दोस्तों, इस साइड बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। और ये जो आपको दोस्तों ड्राइंग रूम का ओपन डोर दिखाई दे रहा होगा इस तरफ से, इसको दोस्तों प्लान के मुताबिक बिल्कुल सही बनाया गया था, लेकिन कृष्ण मास्टर जी जो इस मकान के मालिक हैं, उन्होंने इस दरवाजे को और बड़ा करवाया है, जो कि ओपन डोर है। अब इसको दोस्तों तोड़ा गया है और फिर इसको रिपेयर करके दोस्तों बिल्कुल अच्छे से प्लास्टर कर दिया जाएगा। इस तरफ से बिल्कुल सही है, इस तरफ से ही कम किया गया है। और आज हम दोस्तों स्टेयर कट में लगे हुए हैं, सीढ़ियों की तरफ ऊपर से बिल्कुल कंप्लीट करते हुए उतरेंगे। ये फ्रंट की साइड दोस्तों बिल्कुल जो स्टेयर कट है उसका जो एरिया है ऊपर की तरफ बिल्कुल कंप्लीट करते हुए नीचे की तरफ आएंगे। ये मंदिर है दोस्तों, बाहर की तरफ से दिखाई दे रहा है जो आपको, और ये मेन डोर। इस तरफ देखिए दोस्तों, लॉबी में आपको सीढ़ियाँ चढ़ी हुई 3 कट में हमारी सीढ़ियाँ हैं। लॉबी डिजाइन आपको दिख रहा होगा अंदर से। और जो ये सीढ़ियाँ इनके नीचे दोस्तों
फर्नीचर वर्क होगा, वुड वर्क। इसी के साथ दोस्तों, इस मकान से जुड़ी हुई सभी वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें व वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।